टॉप 3 अमेजिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, सिर्फ जो फीमेल मच्छर होती है वही खून चूसती है और जो मेल मच्छर होता है वो खून नहीं चूसता है, और जो फीमेल मच्छर होती है वो अपने वजन का 3 गुना खून पी सकती है। फैक्ट नंबर 2, चमगादड़ एकमात्र ऐसा स्तनधारी जीव है जो उड़ सकता है। चमगादड़ की टांग की हड्डियां इतनी पतली होती हैं कि चमगादड़ की 1200 प्रजातियों में से सिर्फ 2 ही प्रजातियां वैम्पायर बैट और बाउरिंग बैट जमीन पर चल सकती है। फैक्ट नंबर 3, जो ऑस्ट्रिच होता है वो घोड़े से भी तेज दौड़ सकता है।